शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। और अभी तक जो हमने किया है, अब तक मैंने आपको बताया कि व्हाट इज द लिमिटेशन ऑफ फर्स्ट लॉ, एग्जांपल भी दिया मैंने आपको, देन क्लॉशियस और प्लैंक स्टेटमेंट, देन हीट इंजन एंड देन योर स्टीम पावर प्लांट, केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, हीट पंप और रेफ्रिजरेशन, देन उसकी एफिशिएंसी कैसे कैलकुलेट करते हैं और उसके अलावा सीओपी कैसे कैलकुलेट करते हैं और सीओपी ऑफ हीट पंप और सीओपी ऑफ द रेफ्रिजरेटर का रिलेशन कराया था। नाउ दिस नेक्स्ट क्वेश्चन एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इक्विवेलेंस ऑफ टू स्टेटमेंट। और इक्विवेलेंस ऑफ ऑफ टू स्टेटमेंट दिस क्वेश्चन कम्स मेनी टाइम इन द एग्जाम, सो वी विल स्टार्ट विद दिस वन। So equivalence of two statement, now what is the meaning of that? Because zero law there is a one statement, first law there is a one statement, but in our case, in the case of second law, it is having two statement. One is Kelvin-Planck statement, the other one is a Clausius statement. So that statement must be equal. So how it is equivalence, that is known as equivalence of the two statement. So it can be shown that, now how it can be proved ki two, these two statement are equal. First I read the both statement. So Kelvin-Planck statement, according to Kelvin-Planck statement, it is impossible to construct a device. It is impossible to construct a device that operate in a cycle. It is impossible to construct a device or an engine that operate in a cycle and produce no effect other than work output and exchange of heat with a single heat reservoir. Or you can say that it is impossible to construct a device which can convert 100% heat into the work output. And what is the Clausius statement? According to Clausius statement, it is impossible to construct a device that operate in a cycle and produce no effect other than the transfer of heat from a system at low temperature to the another system at high temperature. So its meaning is, it is impossible to construct a device which can transfer heat from low temperature to high temperature without any external support. Now we have to prove these two statements are equal. So as you can see on your figure, on your screen, so according to this, this is a source that is a high temperature reservoir. So you can see this is the engine. So now we have assumed that it is violating the Kelvin-Planck statement. So Kelvin-Planck statement ke accordingly kya hai, agar ye violate karega to it should be 100% efficient. So it is interacting with the single heat engine, with heat reservoir, that is the source. So source, it has supplied QH amount of heat to the heat engine, as you can see in this diagram. So this much amount of heat, that is QH, it is supplied to the heat engine and this QH is converted into the W net. So as it is converting 100% heat into 100% heat into 100% work, so you can say that it is Q is equal to W, QH is equal to W net. So this is the violating of the Kelvin-Planck statement. Now what is the Clausius statement? Clausius statement said it is impossible to consider a device which convert heat from low temperature to high temperature. So this is a heat pump or refrigerator, whatsoever it is. It is converting heat, it is transferring heat from low temperature reservoir. So this one is your sink. We are transferring heat from this low temperature reservoir to the high temperature reservoir. For transferring this heat, we need work. So this work is received from this engine, this W net. So the amount of work produced by engine is required to transfer heat from low temperature to high temperature. So jitna heat engine work produce kar raha hai, utna heat pump work le raha hai. But transferring heat from low temperature to high temperature.
So this is heat pump or refrigerator. Now you can see this engine, it is receiving QH amount of heat, and this heat pump is transferring QH plus QL, this much amount of heat to the sink. Okay, so you can see QH plus mein QL. Now agar hum net result dekhe to QH amount of heat yahan se le rahe hain aur isko jo de rahe hain and heat wo hai QH plus QL, iska matlab QH se QH kya ho gaya, cancel ho gaya. So that means QL amount of heat jo hai wo hum is heat reservoir ko de rahe hain. Okay, so hum jo hamara लो टेम्परेचर बॉडी है उससे जितनी हीट ले रहे हैं QL अमाउंट ऑफ हीट, और वो सेम QL अमाउंट ऑफ हीट हम क्या कर रहे हैं इस हाई रिजर्वायर को, हाई टेम्परेचर रिजर्वायर को सोर्स को दे रहे हैं. यानी सिंक से QL अमाउंट ऑफ हीट ली और QL अमाउंट ऑफ हीट हमने सोर्स को दे दी विदाउट एनी एक्सटर्नल वर्क. सो हीट ट्रांसफर फ्रॉम लो टेम्परेचर बॉडी टू हाई टेम्परेचर बॉडी विदाउट वर्क. सो दिस इज अ वायोलेशन ऑफ क्लॉसियस स्टेटमेंट, बिकॉज एज पर क्लॉसियस स्टेटमेंट अगर आप हीट ट्रांसफर कर रहे हैं लो टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर, तो उस केस में आपको कोई ना कोई एक्सटर्नल वर्क करना पड़ेगा. और आप देख रहे हैं यहाँ पर कि यहाँ पर हम हीट ट्रांसफर कर रहे हैं लो से हाई टेम्परेचर में, बट हम कोई एक्सटर्नल वर्क नहीं कर रहे. इसका मतलब क्या हुआ, हम विदाउट एक्सटर्नल वर्क के हीट ट्रांसफर कर रहे हैं, विच इज द वायोलेशन ऑफ क्लॉसियस स्टेटमेंट. सो नेट रिजल्ट क्या हुआ, नेट रिजल्ट ये हुआ कि अगर आप केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट को भी अगर वायलेट कर रहे हैं तो क्लॉसियस स्टेटमेंट अपने आप क्या हो जाएगा, वायलेशन हो जाएगी. सो दिस बेसिकली रिप्रेजेंट दैट दीज टू स्टेटमेंट आर इक्विवेलेंट. और ये एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है, प्रूव दैट केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट इज इक्विवेलेंट टू क्लॉसियस स्टेटमेंट. और समटाइम क्वेश्चन कम prove that Clausius statement is equal to Calvin Plank statement and vice versa. So ये statement जो हमने prove किया उसमें हमने ये prove किया है कि Calvin Plank statement is equivalent to Clausius statement. अब इसका vice versa भी हम लोग prove कर सकते हैं. So what is the next? Next is yes. Next one is perpetual motion machine of kind 2. आपने perpetual motion machine of kind 1 पढ़ा था, तो perpetual motion machine of kind 1 basically it is perpetual motion machine of kind 1. It violates the first law of thermodynamics. And first law क्या कहता है, the law of energy. Law of conservation of energy. Energy will remain constant. It only change its form from the energy. Perpetual motion machine of first kind क्या कहता है कि that is a system is creating work without any heat input. और इसका मतलब क्या हुआ कि जो efficiency है वो क्या होगी उसकी, जो उसकी efficiency है वो होगी infinity. देखो, for example ये एक system है और इस system से जो हमारी work output है, इस सिस्टम की वर्क आउटपुट है वो है W, और इसकी जो इनपुट है, इनपुट क्या है, जीरो इनपुट. और हमें मालूम है एफिशिएंसी क्या आती है, आउटपुट अपॉन इनपुट. W बाय जीरो इज इक्वल टू इंफिनिटी. सो एफिशिएंसी इज इक्वल टू इंफिनिटी, जो चीज पॉसिबल ही नहीं है. सो एफिशिएंसी इंफिनिटी, जो चीज हमारी पॉसिबल ही नहीं है. सो बेसिकली जो ये जो perpetual motion machine of kind first है, ये क्या है, दिस इज द वायोलेशन ऑफ फर्स्ट लॉ. समटाइम गेट के एग्जाम में क्वेश्चन आता है या एमसीक्यू के क्वेश्चन आता है कि अगर कोई मशीन PMM1 के ऊपर बेस्ड है तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, इंफिनिटी. राइट, सिमिलरली मशीन है PMM perpetual motion machine of second kind, इट वायोलेट सेकेंड लॉ. सो imagine we can extract energy from unlimited low temperature energy resource such as ocean. क्या कहता है ये कि एक ocean है, उससे हम unlimited amount of energy को ले सकते हैं या atmosphere से ले सकते हैं. So this is a case.
अब आप देखो यहाँ पर इसके अंदर क्या है, इसमें गिवन है कि ये एक हाई टेम्परेचर रिजर्वायर है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं सोर्स। सो सोर्स से क्या हो रहा है, सोर्स से हमने हीट, और हीट को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, इसको हमने वर्क में कन्वर्ट कर दिया, और कुछ जो बची हुई अमाउंट ऑफ हीट है दैट इज इक्वल टू जीरो। अगर वो जीरो के इक्वल है इसका मतलब ये किसको वायलेट कर रहा है, फर्स्ट लॉ को। सो इट इज अगेंस्ट द केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, और एफिशिएंसी कितनी होगी इसकी 100%। सो अकॉर्डिंग टू दिस द एफिशिएंसी ऑफ द इंजन इज 100%। और जैसे भी आपको बताया था मैंने कि हमने क्या किया, एटमोसफियर से हीट ली और हीट पंप की हेल्प से उसको ट्रांसफर कर दिया। तो ये जो इस तरह के जो सिस्टम है, इस तरह की जो परपेचुअल मोशन मशीन है वो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, PMM2। समटाइम आपके एग्जाम में 2 मार्क्स का या 5 मार्क्स क्वेश्चन आता है, व्हाट यू मीन बाय परपेचुअल मोशन मशीन ऑफ काइंड 2, आपने उसके अंदर इसको एक्सप्लेन करना है। तो परपेचुअल मोशन मशीन ऑफ सेकेंड काइंड, तो इसमें बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, हम ये प्रूव करते हैं कि मशीन ऑफ काइंड 2। अब ये इसी की हम बात करते हैं जो आपके सामने सिस्टम दिया हुआ है। अब इस हीट इंजन से जो वर्क इनपुट जा रहा है हीट पंप में, तो हीट पंप में जो हम वर्क दे रहे हैं वो डब्ल्यू नेट के इक्वल है। और इस अगर हम यहाँ पर हीट पंप को देखें, हीट पंप क्या कर रहा है, क्यूएल से हीट ले रहा है और क्यूएच को दे रहा है। तो आपको मालूम है बिकॉज ऑफ लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इसके 2 इनपुट है, दैट इज डब्ल्यू इन और क्यूएल, और आउटपुट है क्यूएच। तो जब हम इसको प्रूफ सिंप्लीफाई करेंगे तो वहां से आएगा डब्ल्यू इन इज इक्वल टू क्यूएच माइनस क्यूएल। तो ये QH माइनस QL क्या आ गया, W हमारा वर्क इनपुट, और वर्क आउटपुट क्या है QL। इसका मतलब ये हो गया कि ये एक इंजन की तरह बिहेव कर रहा है, और उस इंजन की जो एफिशिएंसी है यानी पूरे सिस्टम की जो एफिशिएंसी है वो कितनी है, W नेट इज इक्वल टू QL। यानी ये सिस्टम जो है एक इंजन की तरह बिहेव कर रहा है जो जिसकी एफिशिएंसी 100% है, और विच इज द वायलेशन ऑफ फर्स्ट लॉ। सो परपेचुअल मोशन मशीन ऑफ काइंड 2 इट इज बेसिकली वायलेशन ऑफ केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, और ये एक इंजन है जिसके एफिशिएंसी 100% है जो कि पॉसिबल नहीं है। नाउ व्हाट नेक्स्ट, सो रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल प्रोसेस एंड इरिवर्सिबिलिटीज, ये मैं आपको पहले बता भी चुका हूं फिर भी मैं पढ़ देता हूं। ए रिवर्सिबल प्रोसेस इज वन दैट कैन बी एग्जीक्यूटेड इन द रिवर्स डायरेक्शन विद नो नेट चेंज इन द सिस्टम और सराउंडिंग। इसका ये मतलब हुआ कि रिवर्सिबल प्रोसेस वो है जिसको हम रिवर्स डायरेक्शन में भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं विदाउट चेंज इन द सिस्टम और सराउंडिंग, और एट द एंड ऑफ ए फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड रिवर्सिबल प्रोसेस बोथ सिस्टम एंड सराउंडिंग आर रिटर्न टू देयर इनिशियल स्टेट। रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होता है कि वो अपनी जो ओरिजिनल पोजीशन से स्टेट है उसमें पहुंच जाते हैं, बट जितने भी हमारे रियल प्रोसेस हैं वो सारे क्या हैं, इरिवर्सिबल हैं। और किसी भी प्रोसेस का रिवर्सिबल होने के लिए क्वासी स्टेटिक या क्वासी इक्विलिब्रियम प्रोसेस होना जरूरी है। ये मैं आपको करा चुका हूं। रिवर्सिबल प्रोसेस एंड इरिवर्सिबिलिटीज में ए वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस विच इंप्लॉय क्वासी इक्विलिब्रियम और रिवर्सिबल प्रोसेस प्रोड्यूस मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वर्क थ्योरेटिकली पॉसिबल। इसका ये मतलब कि मान लो कोई सिस्टम है और वो 2 टेम्परेचर रिजर्वायर सोर्स और सिंक के बीच में काम कर रहा है, जैसे फॉर डायग्राम की हेल्प से करता हूँ। मान लो ये एक वो है, ये है हमारा जो सिस्टम है, ये क्या है, मान लो ये एक सिस्टम है और इस सिस्टम में हमारे पास क्या है, ये तो हो गया इसका सोर्स, ठीक है बच्चों। सोर्स क्या होता है, हाई टेम्परेचर रिजर्वायर, और ये क्या है, सिंक।
अब ये हो गया सोर्स और ये हो गया सिंक। अब मान लो इन दोनों के बीच में एक दो तीन और चार, ये चार जो है इसके बीच में सिस्टम काम कर रहे हैं, चार इंजन काम कर रहे हैं इसके बीच में, ये चार ये रिप्रेजेंट करता है इंजन। अब इन चारों इंजन में सबसे ज्यादा एफिशिएंसी किसकी होगी, एफिशिएंसी सबसे उसके होगी जो रिवर्सिबल सिस्टम होगा, तो जो रिवर्सिबल होगा उन चारों सिस्टम में से उसकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी। सिर्फ समझाने के लिए आपको था, ठीक है बच्चों। तो रिवर्सिबल प्रोसेस, जो सिस्टम रिवर्सिबल प्रोसेस को फॉलो करता है उसकी एफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है। ए वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस विच एम्प्लॉय कॉस्टली और रिवर्सिबल प्रोसेस रिक्वायर मिनिमम अमाउंट ऑफ वर्क। तो एक ऐसा सिस्टम जो क्वासी इक्विलिब्रियम प्रोसेस है उसकी जो वर्क रिक्वायरमेंट है वो भी क्या होगी, मिनिमम होगी। तो एक एग्जांपल है जो नॉर्मली हम यूज करते हैं रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए, दैट इज अ कार्नोट साइकिल। एंड कार्नोट साइकिल इज प्रपोज्ड बाय सैडी कार्नोट इन द ईयर 1824। सैडी कार्नोट इज अ वेरी फेमस साइंटिस्ट और उसने जो कार्नोट साइकिल बनाया था, कार्नोट साइकिल इज अ इम्पॉसिबल साइकिल, उसके बावजूद भी जो कार्नोट साइकिल इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड हैविंग अ बिग सिग्निफिकेंस इन द सो इट इज हैविंग द वेरी गुड इट्स अ वेरी फेमस साइंटिस्ट सैडी कार्नोट। सो नेक्स्ट इज द कार्नोट साइकिल। So the Sadi Carnot, he was a French military engineer and he lived for 1769 to 1832, and he was the first one to study the principle of second law of thermodynamics. Carnot was the first to introduce the concept of cyclic operation and devise a reversible cycle. So Carnot, he is the first scientist who devised a reversible cycle that is composed of four reversible process in which two are isothermal and two are adiabatic. So Carnot जो था उसने he was the first one जिसने एक cycle बनाया जिसमें चारों reversible process उसने assume किए थे, दो isothermal थे दो adiabatic process थे। अब हम बात करते हैं Carnot cycle की। ये है हमारा Carnot cycle, ये इसका PV diagram है Carnot heat engine का और ये है refrigerator का। आप देख सकते हैं इसके चार प्रोसेस हैं एंड दिस फोर प्रोसेस आर लाइक दैट। सो जो हमारा पहला जो प्रोसेस है वो है वन से लेकर टू। सो दिस प्रोसेस इज कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस। कांस्टेंट टेम्परेचर का मतलब होगा आइसोथर्मल। और एक चीज याद रखना कि जितने भी हमारे आइसोथर्मल प्रोसेस होते हैं दे आर वेरी स्लो इन नेचर, दे आर वेरी स्लो इन द नेचर। तो जितने हमारे आइसोथर्मल प्रोसेस है दे आर वेरी मच स्लो इन द नेचर। उसके बाद फिर इसके बाद टू टू थ्री, नेक्स्ट प्रोसेस इज टू टू थ्री। दिस प्रोसेस इज नोन एज द एडियाबेटिक प्रोसेस और आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। सो ड्यूरिंग द एडियाबेटिक प्रोसेस, ड्यूरिंग द एडियाबेटिक प्रोसेस, अब एडियाबेटिक प्रोसेस कौन सा होता है, पीवी गामा इज इक्वल टू कांस्टेंट। मैंने आपको जब सारे प्रोसेस बताए थे उस टाइम समझाया था प्रोसेस जो हमारे कितने टाइप के होते हैं, कांस्टेंट टेम्परेचर, कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट प्रेशर, उसके अलावा एडियाबेटिक और पॉलीट्रॉपिक। सो फर्स्ट वन, फर्स्ट टू टू इज योर कांस्टेंट टेम्परेचर, टू टू थ्री इज योर एडियाबेटिक और आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, थ्री टू फोर अगेन अ कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस, and 4 to 1 this 4 to 1 is again an adiabatic process। agar aap dekh sakte hain to adiabatic process ka matlab kya hota hai, jisme heat ka transfer nahi hota। so this is a constant temperature process jisme hum log kya kar rahe hain, heat ko add kar rahe hain, okay। this is a constant temperature process, this is constant adiabatic process, isme koi bhi heat ka transfer nahi hoga, isme work transfer hoga par koi heat ka transfer nahi hoga। तो इसमें तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हीट को बाहर निकाल रहे हैं, बिकॉज दिस इज वर्क सिस्टम जो है
वो वर्क कर रहा है बिकॉज इट्स एक्सपेंशन प्रोसेस. और इसके बाद 3 to 4 हमारा क्या है, दिस इज ए इट इज ए कंप्रेशन बाय आइसोथर्मल प्रोसेस. तो आइसोथर्मल जो प्रोसेस है हमारा, इस आइसोथर्मल प्रोसेस में हम क्या कर रहे हैं, हीट को रिजेक्ट कर रहे हैं. और उसके बाद 4 to 1, 4 to 1 इज ए एडियाबेटिक प्रोसेस जिसमें क्या हो रहा है, हीट को रिजेक्ट कर रहे हैं. सो यू कैन सी इन नाउ प्रोसेस 1 to 3 जो मैंने आपको बताया था, प्रोसेस 1 to 2 इट इज दिस वन, इट इज रिवर्सिबल आइसोथर्मल हीट एडिशन एट हाई टेम्परेचर. सो 1 to 2 क्या, रिवर्सिबल आइसोथर्मल हीट एडिशन एट हाई टेम्परेचर टू द वर्किंग फ्लूइड इन ए पिस्टन सिलेंडर डिवाइस. उसके बाद प्रोसेस 2 to 3 क्या है, इट इज अ रिवर्सिबल एडियाबेटिक एक्सपेंशन ड्यूरिंग विच सिस्टम डज वर्क एज वर्किंग फ्लूइड टेम्परेचर डिक्रीज फ्रॉम TH टू TL. सो ये 2 to 3 क्या है, इट इज आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन जहां पे वर्क सिस्टम कर रहा है और टेम्परेचर डिक्रीज कर रहा है TH से TL. उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है हमारा 3 to 4, द सिस्टम इज ब्रॉट इन कॉन्टेक्ट विद द हीट रिजर्वायर एट TL लेस देन TH एंड इज अ रिवर्सिबल आइसोथर्मल हीट एक्सचेंज टेक प्लेस व्हाइल वर्क ऑफ कंप्रेशन इज डन इन द सिस्टम. क्या मतलब हुआ इसका, कि ये कॉन्स्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस है जिसमें सिस्टम हीट रिजेक्ट कर रहा है कहां पर, सराउंडिंग में और एट लोअर टेम्परेचर, और साथ साथ क्या हो रहा है, कंप्रेशन भी हो रहा है. और लास्ट में क्या है हमारा प्रोसेस, जो लास्ट प्रोसेस है 4 to 1, इट इज एडियाबेटिक कंप्रेशन. सो ड्यूरिंग द एडियाबेटिक कंप्रेशन एज यू कैन सी कि एडियाबेटिक कंप्रेशन में क्या हो रहा है कि हम सिस्टम के ऊपर वर्क कर रहे हैं, तो जो हम वर्क करते हैं वो क्या होता है, नेगेटिव वर्क होता है. और इस प्रोसेस में क्या हो रहा है, हम प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं और टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हैं TL टू TH. तो ये 4 प्रोसेस हैं और ये चारों प्रोसेस मिलकर हमारे बनते हैं कार्नोट साइकिल, दिस इज कार्नोट साइकिल. सो इट हैज बीन, यू कैन सी दैट पावर साइकिल्स ऑपरेट इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन व्हेन प्लॉटेड ऑन ए प्रोसेस डायग्राम. द कार्नोट साइकिल मे बी रिवर्स एंड इट मे ऑपरेट एंड ऑब्जर्व इट एज रेफ्रिजरेटर. अगर हम इसको इस पूरे साइकिल की डायरेक्शन को चेंज कर दें, 1 2 3 4, इसके कर दूं मैं 4 1 2 3 4, तो ये क्या बन जाएगा, रेफ्रिजरेटर बन जाएगा. अब देखो आप, जब हम बात करते हैं हीट इंजन की, तो हीट इंजन में क्या होता है, हम हाई टेम्परेचर से क्या लेते हैं, हीट लेते हैं, इसको QH बोलते हैं. तो कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे हमें क्या हो रहा है, हीट मिल रही है, सो दिस इज द हीट इनपुट. और लोअर टेम्परेचर पे हम लोग क्या करते हैं, हीट प्रोजेक्ट करते हैं, कहाँ पे, सराउंडिंग में. और कंप्रेशन प्रोसेस में वर्क मिलता है, सॉरी एक्सपेंशन में वर्क मिलता है, कंप्रेशन में वर्क करते हैं. तो और आपको मैंने एक और बात बताई थी पहले कि एरिया अंडर द कर्व इज नोन एज द वर्क डन ड्यूरिंग दैट प्रोसेस, और एरिया अंडर दिस साइकिल इज नोन एज द वर्क डन ड्यूरिंग दिस साइकिल. तो इस पूरे साइकिल में जो हमने वर्क किया है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वर्क डन ड्यूरिंग द साइकिल. अब इसकी जो एफिशिएंसी वो क्या होती है, दैट इज वर्क डन डिवाइड बाय हीट अप्लाइड, हीट सप्लाइड. तो वर्क डन तो ये हो गया इसका, और हीट सप्लाइड क्या था, एरिया अंडर 1 to 2. अच्छा एक चीज और, तो उसमें नहीं है, मैं आपको करके दिखाता हूँ. दैट इज, ये तो हमने पीवी डायग्राम ड्रॉ किया, एक होता TS डायग्राम. हम TS डायग्राम कैसे प्लॉट कर सकते हैं, देखो दिस इज द TS डायग्राम, एक TS डायग्राम है. तो TS डायग्राम में क्या होता है कि जो प्रोसेस हमारा कॉन्स्टेंट टेम्परेचर है, अब यहां पर तो क्या है, ये टेम्परेचर हो गया, और टेम्परेचर क्या है, जो ऊपर की डायरेक्शन है, ऊपर के डायरेक्शन में क्या होगा, हमेशा इंक्रीज होगा. तो मैं अभी आपको दिखा रहा था, तो टेम्परेचर ऊपर की तरफ, और यहां पर क्या होती है, एंट्रोपी. अभी एंट्रोपी वाला बिकॉज आपको सिलेबस में आया नहीं, मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूं. अब अगर मुझे इस प्रोसेस को ड्रॉ करना है तो मैं इसको ऐसे ड्रॉ करूंगा, इस तरीके से, दिस इज द TS डायग्राम. अब 1 से लेकर 2 ये 1 हो गया, और उसके बाद ये 2 हो गया,
ये 3 हो गया और ये हमारा हो गया 4, इसकी ये होगी डायरेक्शन। खैर समझाने के लिए अभी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी, वो हम बाद में करेंगे। सो दिस इज द टी एस डायग्राम। चलो अब हमने क्या किया, इसको रिवर्स डायरेक्शन में कर दिया। अब 4 से लेकर 1 क्या है, हाई टेम्परेचर। अगर आप रेफ्रिजरेटर ध्यान रखो, रेफ्रिजरेटर में क्या होता है, हम लो लेस टेम्परेचर से हीट लेते हैं और हाई टेम्परेचर में हीट को सप्लाई करते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पर भी क्या है, आपने हाई टेम्परेचर पे हीट को सप्लाई कर दिया कहाँ, एटमोसफियर के अंदर। सो 4 to 1 इज अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एट हाई टेम्परेचर, और हाई टेम्परेचर पे हमने हीट सप्लाई कर दी कहाँ, सराउंडिंग के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है 1 से लेकर 2 क्या होता है हमारा, इट इज द एडियाबेटिक प्रोसेस। और इसमें हम क्या करते हैं कि जो रेफ्रिजरेंट के अंदर रेफ्रिजरेंट होता है उसे कंप्रेस करते हैं। उसके बाद 2 से लेकर 3 क्या होता है कि लो टेम्परेचर पे हम हीट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं सिस्टम से, जिसमें टेम्परेचर हमें लो टेम्परेचर मेंटेन कर रहे हैं, जैसे फ्रिज के अंदर का टेम्परेचर है वो हमें लो टेम्परेचर मेंटेन करना है। सो दिस इज ओके। सो दिस इज रेफ्रिजरेटर, जिसमें आपको मैं 4 प्रोसेस बता रहा था 1 से लेकर 2। तो 2 से लेकर 3 में क्या होता है, इट इज द हीट एडिशन एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर। और जब हम कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पे हीट एडिशन की बात करते हैं, तो अब आपके घर में फ्रिज है, अगर आपने फ्रिज को मान लो बंद किया हुआ है तो उसके फ्रिज के अंदर का टेम्परेचर उतना ही हो जाता है फ्रिज के बाहर है। तो जैसे आप कंप्रेसर मशीन को ऑन करते हैं तो क्या करता है, ये उसके अंदर से हीट को बाहर निकालता है फ्रिज के अंदर से, और जैसे जैसे हम उसको हीट को निकालते हैं वैसे वैसे उसका टेम्परेचर कम होता जाता है। तो सिमिलरली हो क्या रहा है, हम लो टेम्परेचर पे हीट को निकालते हैं और बाहर इसका हाई टेम्परेचर है उसमें सप्लाई कर देते हैं। तो दिस इज 2 to 3 प्रोसेस। नेक्स्ट है 3 to 4 प्रोसेस। नाउ व्हाट इज 3 to 4 प्रोसेस, इट इज द एडियाबेटिक कंप्रेशन, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, कंप्रेस कर रहे हैं। अब इस कंप्रेस करने में हमें वर्क सिस्टम के ऊपर करना पड़ रहा है और एक्सपेंशन में वर्क हमें मिल रहा है। तो इसके बीच का जो आप एरिया अंडर द साइकिल, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वर्क डन ऑन द रेफ्रिजरेटर। और ये डब्ल्यू नेट इसमें क्या होगा, दिस इज द वर्क डन बाय द इंजन, ओके, दिस इज द आउटपुट और हियर वर्क इज इनपुट। नाउ कार्नोट प्रिंसिपल, द सेकेंड लॉ थर्मोडायनेमिक्स पुट लिमिट ऑन द साइकिल डिवाइस एज एक्सप्रेस बाय द केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट। सो ए हीट इंजन कैन नॉट ऑपरेट बाय एक्सचेंजिंग हीट विद अ सिंगल हीट रिजर्वायर। तो हमें मालूम है कि कोई भी सिंगल हीट रिजर्वायर है एज पर केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, वो कोई भी इंजन सिर्फ सिंगल हीट रिजर्वायर से इंटरेक्ट नहीं कर सकता, यानी कि उसकी एफिशिएंसी कभी भी 100% नहीं हो सकती। तो कुछ अमाउंट ऑफ हीट हमेशा वो सिंक में एटमॉस्फेयर में रिजेक्ट करेगा ही करेगा। सो कंसीडर हीट इंजन ऑपरेटिंग बिटवीन 2 फिक्स्ड टेम्परेचर TH एंड TL। इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक हीट इंजन कंसीडर कर रहे हैं दैट इज वर्किंग बिटवीन द 2 टेम्परेचर लिमिट। एग्जाम्पल के लिए ये सोर्स, ये सिंक, और उसके बाद क्या किया हमने, ये और हमने यहाँ पे बना दिया ए हीट इंजन। नाउ दिस इज आवर हीट इंजन, और हो क्या रहा है बेसिकली, यहाँ से हमने इसको हीट दी, इसको इसने वर्क में कन्वर्ट कर दिया, और बची हुई हीट कहाँ चलेगी, वो चलेगी हमारे पास लोअर टेम्परेचर पे, दैट इज रिजेक्टेड, और ये जो हाई टेम्परेचर से आ रही है, दिस इज द सोर्स और दिस इज सिंक। सो दिस इज अ डायग्राम। अब इसमें ये हमने 2 फिक्स टेम्परेचर TH और TL के बीच में दिस इंजन इज ऑपरेटिंग। सो व्हाट इज द एफिशिएंसी ऑफ एन रिवर्सिबल हीट इंजन इज ऑलवेज लेस देन एफिशिएंसी ऑफ रिवर्सिबल ऑपरेटिंग बिटवीन सेम 2 रिजर्वायर। मैंने कुछ में बताया था कि मान लो 2 थर्मल रिजर्वायर है TH और TL, उसके बीच में अगर 4 प्रोसेस काम कर रहे हैं तो जो मैक्सिमम एफिशिएंसी होगी वो किसकी होगी, रिवर्सिबल प्रोसेस की। और कार्नोट साइकिल से रिवर्सिबल प्रोसेस, तो कार्नोट की एफिशिएंसी हमेशा क्या होगी, वो मैक्सिमम होगी।
तो दो टेम्परेचर रिजर्वायर के बीच में अगर कोई इंजन काम कर रहा है तो उसकी कार्नोट एफिशिएंसी मैक्सिमम होगी, और जो रियल एफिशिएंसी है वो हमेशा क्या होगी, कार्नोट से कम होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि मान लो कि ये क्वेश्चन है कि भाई दो रिजर्वायर है T1 TH और TL, हाई टेम्परेचर रिजर्वायर और लो टेम्परेचर रिजर्वायर, उनके बीच में अगर दो इंजन काम कर रहे हैं और एक रिवर्सिबल है दूसरा इरिवर्सिबल है, तो जो रिवर्सिबल वाला इंजन है उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, वो मैक्सिमम होगी, हायर साइड पे होगी। तो दैट एफिशिएंसी ऑफ ऑल रिवर्सिबल हीट इंजन ऑपरेटिंग बिटवीन द सेम टू कांस्टेंट टेम्परेचर हीट रिजर्वायर हैव द सेम एफिशिएंसी। बट अगर मान लो कि उन दोनों थर्मल रिजर्वायर के बीच में दो इंजन है और दोनों रिवर्सिबल, तो दोनों की जो एफिशिएंसी है वो क्या होगी, इक्वल होगी। सो दिस इज अ कार्नोट प्रिंसिपल। तो मैं अगेन बता रहा हूँ, कार्नोट प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर दो रिजर्वायर हैं उनके बीच में अगर दो इंजन काम कर रहे हैं, एक रिवर्सिबल और एक इरिवर्सिबल, तो जो रिवर्सिबल इंजन है उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, वो हायर साइड पे होगी। और अगर दो इंजन काम कर रहे हैं दोनों रिवर्सिबल, दोनों की एफिशिएंसी क्या होगी, वो सेम होगी। तो इसको हम लोग बोलते हैं कार्नोट प्रिंसिपल। आगे चलते हैं हम लोग। तो एग्जाम में केवल 5 नंबर का क्वेश्चन आया था ये वाला। नाउ नेक्स्ट, सो नाउ देयर इज अ वन स्टेटमेंट, लॉर्ड केल्विन कार्नोट स्टेटमेंट, और उसके अकॉर्डिंगली अभी दो थर्मल रिजर्वायर हैं। तो एक तरफ तो क्या है, एक थर्मल रिजर्वायर, एक इंजन है सी जो हाई टेम्परेचर और लो टेम्परेचर के बीच में काम कर रहे हैं, और दूसरी तरफ क्या है, दो हीट इंजन है, हीट इंजन ए और हीट इंजन बी, ये सीरीज में दोनों लगे हुए हैं। तो दोनों की जो एफिशिएंसी है वो क्या होगी, थर्मल एफिशिएंसी इन जनरल क्या होता है, 1 - QL / QH, ये फार्मूला होता है एफिशिएंसी का। ये कैसे आता है मैं करके दिखाता हूँ आपको, वैसे तो आपको पता भी होगा, मैं करके दिखाता हूँ क्या होता है फार्मूला। हमें मालूम है एफिशिएंसी इज इक्वल टू W डिवाइड बाय हीट इनपुट, राइट। और हम क्या ले सकते हैं इसको, W की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, एफिशिएंसी, एफिशिएंसी इज इक्वल टू W की वैल्यू क्या होती है, QH - QL। सो QH - QL और डिवाइड बाय QH। जब आप सॉल्व करोगे तो वहां से आएगा एफिशिएंसी इज इक्वल टू 1 - QH / QL। ओके, तो इसका मतलब जो एफिशिएंसी है वो QH और QL दोनों के ऊपर डिपेंड करेगी। QH है हीट सब, सॉरी उल्टा मैंने उल्टा लिख दिया, दिस इज QL एंड दिस इज QH। तो दैट इज द हीट रिजेक्टेड टू द सिंक डिवाइड बाय हीट सप्लाइड थ्रू द सोर्स। ये फार्मूला आ गया हमारे पास, तो ये फार्मूला है जो फार्मूला मैं आपको बता रहा था, ये वाला फार्मूला, दिस फार्मूला इज फॉर द थर्मल एफिशिएंसी ऑफ ए इंजन। सो द कार्नोट इंजन इट कैन बी रिटन एज GTL TH और 1 - इसका मतलब जो थर्मल एफिशिएंसी है दैट इज फंक्शन ऑफ TL और TH, इसका फंक्शन है। ओके, नाउ नेक्स्ट, कंसीडरिंग इंजन ABC। अब ABC इंजन को कंसीडर करते हैं तो उसको हमने क्या किया, उसकी वैल्यू लिखी थी वो वाली जो मैं आपको बता रहा था मैं, और उससे हमने ये प्रूफ किया कि Q1 / Q3 इज इक्वल टू Q1 / Q2 इंटू में Q2 / Q3। ये कैसे आया, एक तरफ तो हमारा जो इंजन था वो था Q1 और Q3, और यहाँ से अगर हम सिर्फ हमें वैल्यू पुट करनी है एफिशिएंसी इज इक्वल टू 1 - Q1 / Q3 और दैट इज इक्वल टू एफिशिएंसी ऑफ दिस इंजन, दैट इज यहाँ पे क्या आएगा 1 - Q2 / Q1 इंटू में Q3 / Q2। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इससे ये मालूम पड़ा कि Q1 / Q3 इज इक्वल टू Q1 / Q2 इंटू में Q2 / Q3। इससे ये मालूम पड़ा कि ये जो फंक्शन है दैट इज वन ऑफ टेम्परेचर T1 T2 T3, और इस तरीके से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं।
तो बेसिकली जो कार्बन थर्मल एफिशिएंसी है इसका फार्मूला बन गया 1 माइनस टी एल अपॉन टी एच। आप याद रख लो ये फार्मूला होता है थर्मल एफिशिएंसी का। नाउ दिस स्टेटमेंट फॉर्म बेसिस फॉर एस्टैब्लिशिंग एन एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल आल्सो नोन एज अ केल्विन स्केल, वो हम बाद में करेंगे। अब तीन पॉसिबिलिटीज है किसी भी इंजन की। एक पॉसिबिलिटी कि जो उसकी एफिशिएंसी है वो हीट इंजन से कम हो, तो रिवर्सिबल इंजन से कम हो, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, इरिवर्सिबल इंजन। अगर मान लो किसी साइकिल की एफिशिएंसी इरिवर्सिबल से कम है उसको बोलेंगे इरिवर्सिबल, रिवर्सिबल से कम है। अगर किसी साइकिल की एफिशिएंसी रिवर्सिबल के इक्वल है उसे बोलेंगे हम लोग रिवर्सिबल। और किसी साइकिल की एफिशिएंसी अगर मोर देन रिवर्सिबल इंजन है, मान लो 105% 110%, इसका मतलब वो क्या है, इम्पॉसिबल। सच काइंड ऑफ सिस्टम इज नोन एज इम्पॉसिबल हीट इंजन। ये तीन डेफिनेशंस हैं। तो बच्चों ये आज के लिए इतना ही है, बाकी हम कल करेंगे। ओके नाउ